कुछ ठीक है जी, ऑर्डर हमारे पास मौजूद है और वो जरा अपने नाजरीन के गोश करते हैं। वो ये है कि जी बाय अ मेजॉरिटी ऑफ 3-2 मिस्टर जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह एंड मिस्टर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल डिसेंटिंग एंड फॉर डिटेल रीजंस टू बी रिकॉर्डेड लेटर एंड सब्जेक्ट टू व्हाट इज सेट आउट देयर इन बाय द व्यू ऑफ एम्प्लीफिकेशन और अदरवाइज दीज मैटर्स आर डिस्पोज्ड ऑफ इन द फॉलोइंग टर्म्स। तो ये पहली टर्म जो है, पहला पॉइंट जो है वो आपके सामने बयान करे, वो ये है कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी इज वन ऑफ द सेलियंट फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। देर कैन बी नो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी विदाउट पार्लियामेंट और द प्रोविंशियल असेंबलीज एंड देर कैन बी नीदर पार्लियामेंट नोर प्रोविंशियल असेंबलीज विदाउट द होल्डिंग ऑफ जनरल इलेक्शन एज एडवाइज्ड रिक्वायर्ड एंड मैंडेटेड बाय एंड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन एंड इन अकॉर्डिंग्स देर विद elections and the periodic holding of elections therefore underpin the very fabric of the constitution. They are a sine qua non for parliamentary democracy and ensure that the sacred trust of sovereignty entrusted to the people of Pakistan is always in the hands of their chosen representatives. यानी कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के हवाले से इस पहले नुक्ते में बात की गई है और ये कहा गया है कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी नहीं हो सकती पार्लियामान के बगैर और ना ही सूबाई असम्बलियों के बगैर और ना ही पार्लियामान और ना ही सूबाई असम्बली हो सकती हैं बगैर इसके कि जनरल इलेक्शंस का इनेकाद किया जाए और उसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन में तरीक़ेकार लिखा हुआ है उसी के मुताबिक वो होना ज़रूरी है। सर दूसरा पॉइंट, सेकेंड पॉइंट है जनाब के वाइल द होल्डिंग ऑफ जनरल इलेक्शंस हैज डिफरेंट एस्पेक्ट्स एंड रिक्वायरमेंट्स One that is absolutely crucial is the time frame or period in which such elections are to be held. The constitution envisages two such periods being of 60 and 90 days respectively in relation to a provincial assembly. The first period applies when the assembly dissolves on the expiration of its term under article 107 and the second period is prescribed when it is sooner dissolved under article 112. The time periods so set down in article 2241 and 2 respectively are constitutional imperatives that command complete fidelity. We are here concerned with the dissolution of two provincial assemblies before the expiry of their terms and therefore to the holding of general elections in relation to each within 90 days. तो यानी कि इसमें बताया गया है कि जो टाइम पीरियड है उसकी इम्पोर्टेंस क्या है और वो आर्टिकल के हवाले दिए गए हैं कि अंडर आर्टिकल 107 107 के जो आर्टिकल के तहत जो सेकंड पीरियड है वो प्रेस्क्राइब किया गया है कि असेंबली की जो मियाद है वो 90 दिन से एक्सीड ना हो इसमें यही कहा गया है और जहाँ पर दो प्रोवेंशन असेंबलियों का मामला है उसमें यही सारी सूरत हाल को मद्देनजर। अच्छा, अगला पॉइंट जो है वो मैं बयान कर दूं। It is in the foregoing context that the three questions have to be considered by the court. The assemblies in question are those of the Punjab and the KPA provinces, which resolved on 14-1-2023 and 18-1-2023 respectively. In both the cases, the then chief ministers tendered advice to their respective governors under article 112(1) of the constitution to dissolve the assembly. In the case of the Punjab province, the governor chose not to act on the said advice so that the assembly stood dissolved on the expiry of 48 hours. On the date just mentioned, in the case of the KPK province, the governor did act on the advice and made an order dissolving the assembly on 18-1-2023. The question which have been considered with the assistance of learned counsel for the various parties and the law officers are as follows. Number one, यानी कि सवाल नंबर एक है, who has the constitutional responsibility and authority for appointing at the date for the holding of a general election to a provincial assembly upon its dissolution in the various situations advised by and under the constitution. Number two, how and when is the constitutional responsibility to be discharged. Number three, what are the constitutional responsibilities and duties of the federation and the provinces with regard to the holding of the general elections. To ye iske andar bayan kiya gaya hai jo nukta number 3 hai ki bada important hai ki जो अदालत है उज़्मा है यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है उसके सामने तीन सवालात रखे गए थे और इस बेस पे ये सवालात रखे गए थे कि दो असेंबलियों का मामला है जिसमें पंजाब और केपी असेंबली है। हाँ। और उसके अंदर एक डिसॉल्व हुई थी 14 तारीख को यानी कि 14 जनवरी को, दूसरी डिसॉल्व हुई 18 तारीख को। उसके बाद दोनों केसेस में ये हुआ कि मुतालिका जो सूबाई वज़रा आला है उनकी जानिब से एडवाइस भेजी गई आइन के आर्टिकल 112(1) के तहत
के असेंबलियों को डिसॉल्व कर दिया जाए। अच्छा, इसके अंदर मजीद लिखा गया है फैसले में कि पंजाब के मामले में यह हुआ कि गवर्नर ने एडवाइस पर फैसला ना करने का एडवाइस पर अमल ना करने का फैसला किया और असेंबली 48 घंटे के अंदर खुद ब खुद तहलील हो गई। जब दूसरी जानब यह हुआ कि केपी प्रोविंस में जो गवर्नर ने एक्ट किया एडवाइस पर और फिर असेंबली की तहलील का हुक्मनामा जारी कर दिया 18 तारीख को ही। अच्छा, जो सवालात पूछे गए हैं उसके अंदर वो सवालात क्या हैं? सवालात ये हैं कि किसके पास ये आईनी अथॉरिटी है, जिम्मेदारी है कि वो जनाब इलेक्शंस की तारीख दे सके, जनरल इलेक्शंस की या फिर जो सूबाई असेंबली के इलेक्शंस हैं, और अगर वो तहलील हो जाती है तो उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन के तहत यानी कि आइन के तहत ये इख्तियार किसके पास है। फिर दूसरा सवाल है कि हाउ एंड व्हेन इज द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी बी डिस्चार्ज, यानी कि किस तरीके कार के तहत ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आईनी जो जिम्मेदारी है उसको पूरा किया जाए। फिर उसके बाद तीसरा जो इसके अंदर पॉइंट है, तीसरा जो सवाल है तो वो लिखा हुआ है व्हाट आर द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड ड्यूटीज एट फेडरेशन प्रोविंस विद रिगार्ड टू द होल्डिंग ऑफ जनरल इलेक्शन, यानी कि जो जनरल इलेक्शन होंगे उनके इनका के हवाले से सूबाई और फिर फेडरेशन यानी कि विफाक की उनकी जिम्मेदारियां क्या हैं। तो ये था तीसरा नुक्ता। ये तीनों वो सवाल हैं या नुक्ते हैं जिनके ऊपर तमाम तर ये कॉन्स्टिट्यूशन इन्विसेजेस थ्री सिचुएशंस फॉर द डिसोल्यूशन ऑफ प्रोविंशियल असेंबली, उनके तहत अब ये सवालात पूछे गए हैं। फिर जो गवर्नर का रोल है उस वो बताया गया है, वो एज फॉलोज है कि द फर्स्ट सिचुएशन इज सेट आउट इन क्लॉज 2 ऑफ आर्टिकल 112 द इन्विसेजेस दिस इन्विसेजेस द डिसोल्यूशन ऑफ द असेंबली बाय एन ऑर्डर मेड बाय द गवर्नर at his discretion subject to the previous approval of the president and fulfillment of the conditions set out therein. In this situation the assembly cannot and does not dissolve without an order being made by the governor and dissolve immediately on the making of the order. तो यानी कि वही तमाम तर मामलात के गवर्नर जो हैं वो असेंबली तहलील के ऊपर दस्तखत करते हैं और अगर अप्रूवल नहीं आता है तो वो अस खुद तहलील वाला मामला है। फिर बताया गया द सेकंड सिचुएशन इज सेट आउट इन क्लॉज 1 आर्टिकल 112 व्हेन द चीफ मिनिस्टर एडवाइजेस डिसोल्यूशन द सिचुएशन कैन बी डिवाइडेड इनटू टू सब कैटेगरीज व्हिच आर एज फॉलोज। पहली कैटेगरी है ए, द फर्स्ट इज वेयर द गवर्नर एक्ट्स ऑन द एडवाइस टेंडर्ड एंड मेक्स एन ऑर्डर डिसॉल्विंग द असेंबली, यानी पहली कंडीशन यह है कि चीफ मिनिस्टर की एडवाइस पर जो है गवर्नर असेंबली तहलील कर दे, हियर द असेंबली डिसॉल्व्स इमीडिएटली, फॉरन असेंबली तहलील हो जाएगी ऑन द मेकिंग ऑफ द ऑर्डर जैसे ही ऑर्डर आएगा। सेकेंड जो इसमें बताया गया ऑप्शन, द सेकेंड सब कैटेगरी इज वेयर द गवर्नर डज नॉट मेक एन ऑर्डर, यानी गवर्नर ऑर्डर नहीं देता ऑफ डिसोल्यूशन ऑन द एडवाइस, एडवाइस की भी जो समरी है उस पर, हेयर द असेंबली स्टैंड्स डिसॉल्व्ड ऑन द एक्सपायरी ऑफ 48 आवर्स, यानी 48 आवर्स के अंदर वो एक्सपायर हो जाएगी असेंबली की मुद्दत, फ्रॉम द टेंडरिंग ऑफ द एडवाइस ऑफ द चीफ मिनिस्टर दैट इज द फिक्स ऑफ टाइम एंड दैट डज नॉट रिक्वायर एन ऑर्डर ऑफ द गवर्नर, यानी उसमें फिर गवर्नर के ऑर्डर की जरूरत नहीं रहती है जब असेंबली अस खुद तहलील हो जाती है। अच्छा जी, अब उसके बाद बात की जा रही है इसके अंदर। अच्छा, साथ साथ ये याद रखिएगा कि ये जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, ये हम साथ साथ आपके पास जो स्क्रीन में स्प्लिट स्क्रीन में ये भी आपको दिखा रहे हैं ताकि आप भी खुद पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। अच्छा जी, पॉइंट नंबर 7 है, द थर्ड सिचुएशन इज सेट आउट इन द आर्टिकल 107, दिस प्रोवाइड्स दैट अनलेस एन असेंबली इज सूनर डिसॉल्व्ड, फॉर इंस्टेंस इन टर्म्स ऑफ ईदर ऑफ द टू प्रीसीडिंग सिचुएशंस, इट स्टैंड्स डिसॉल्व्ड आफ्टर द टर्म ऑफ 5 years. Here the governor has no role at all. The assembly dissolves by the efflux of time. यानी कि अगर दो situations के अलावा कोई नहीं होती तो उसमें चक्कर ये है कि फिर ये है कि गवर्नर का 5 साल अगर पूरे हो जाए तो उसके अंदर गवर्नर का कोई रोल नहीं होता। उसके बाद पॉइंट नंबर 8 है कि आर्टिकल 105(3)(a) प्रोवाइड्स दैट वेयर द गवर्नर डिसॉल्व द असेंबली ही शैल अपॉइंट अ डेट फॉर द होल्डिंग ऑफ जनरल इलेक्शन देयर टू बीइंग अ डेट नॉट लेटर देन 90 days फॉर द फ्रॉम द डेट ऑफ द रेजोल्यूशन, यानी कि उसके अंदर फिर 90 दिन के अंदर ये आर्टिकल 105(3) का बताया गया है गवर्नर ने ही डेट अनाउंस कर दी है 90 दिन के अंदर, यानी कि 90 दिन से ज्यादा वो नहीं जा सकती। फिर आगे जी 9 में इलेक्शन एक्ट का द इलेक्शन एक्ट 2017 जिसके तहत सदर साहब ने डेट दे दी थी। अब यहां पे लिखा है कि द इलेक्शन एक्ट 2017 has been enacted by parliament in exercise of its legislative competence under the constitution, yani ke isse keh sakte hain ki use cover hasil hai aain ka, that includes in addition to entry 41 of the fourth schedule a specific provision in the body of the constitution being article 222
that expressly articulate a list of matters relating to election, yani elections se mutalliq jo mamlaat hain, ye article usko bada tarike se bayan karta hai, which are within the federal domain, yani ke ye wifaq ki domain mein hai. The 2017 act applies to both the national and provincial assemblies, yani ye jo act hai election ka, iska itlaq hota hai provincial assemblies par bhi aur qaumi assembly par bhi. Saath hi ye bhi bataya gaya hai के सेक्शन 57(1) thereof provides that the president shall announce the date or dates of the general elections after consultation with the commission. तो वही उसी सेक्शन का हवाला यहाँ पर दिया गया है. नंबर 10 कहता है जनाब कि ऑन अ कंजॉइंट रीडिंग ऑफ द फोरगोइंग प्रोविजंस वी कंक्लूड एंड होल्ड्स एज फॉलो, यानी अब इन तमाम चीज़ों को एक साथ मिलाकर इस नतीजे पर पहुँचे गए हैं कि इन सिचुएशंस वेयर द असेंबली इज डिसॉल्व बाय एन ऑर्डर ऑफ द गवर्नर द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अपॉइंटिंग अ डेट फॉर द जनरल इलेक्शन दैट मस्ट फॉलो इज टू बी डिस्चार्ज बाय द गवर्नर एज प्रोवाइडेड इन टर्म्स ऑफ आर्टिकल 105(3)(a). These are the situations prescribed in para 5 and 6(a) above. यानी कि अगर ऑर्डर आ जाते हैं चीफ मिनिस्टर के तहत और गवर्नर तहलील कर देते हैं तो फिर गवर्नर ने ही तारीख देनी है. एक सिचुएशन तो यह है और इसका हवाला हमने केपी के हवाले से देखा जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया उसमें कहा है कि वहाँ पर गवर्नर तारीख दे सकते हैं क्योंकि वहाँ के गवर्नर ने असेंबली. अच्छा जी, अब नुक्ता नंबर 13 पे मैं आता हूँ जल्दी से. बी पार्ट भी पढ़ लें, बी पार्ट पढ़ लें फिर उसके बाद मैं आता हूँ आगे. इन सिचुएशंस वेयर फैसले की तरफ डायरेक्टिव्स की तरफ जाते हैं. इन सिचुएशंस वेयर द असेंबली इज नॉट डिसॉल्व बाय एन ऑर्डर ऑफ द गवर्नर, ये पंजाब की सिचुएशन यहाँ पर है हमारे सामने. द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अपॉइंटिंग अ डेट फॉर द जनरल इलेक्शन दैट मस्ट फॉलो इज टू बी डिस्चार्ज बाय द प्रेजिडेंट एज प्रोवाइडेड इन टर्म्स ऑफ 57(1) of the 2017 act. These are the situation described in paras 6b and 7 above. To jahan par agar governor ne election ki date nahi di hai, tehleel nahi ki assembly, to wahan par sadr sahab ye kaam kar sakte hain. Acha chale fir iske andar fir aage ye dekh lena ki iske andar ye aage likha hua hai ki since the general elections on a dissolution of a provincial assembly has to be held within a time period stipulated by the constitution itself, yani ki us वक्त ही इलेक्शन होने हैं जबकि आईने पाकिस्तान ने बताया विच इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल इंपेरेटिव द प्रेसिडेंट और एज द केस मे बी द गवर्नर मस्ट डिस्चार्ज द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अपॉइंटिंग अ डेट फॉर द सेड इलेक्शन स्विफ्टली एंड विदाउट एनी डिले एंड विद इन द शॉर्टेस्ट टाइम पॉसिबल, यानी कि जो मुकर्रर वक्त है उसके अंदर और विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, किसी डिले के बगैर वो काम होना चाहिए. द इलेक्शन कमीशन मस्ट प्रोएक्टिवली बी अवेलेबल टू द प्रेसिडेंट और द गवर्नर एंड बी प्रिपेयर्ड फॉर सच कंसल्टेशन एज रिक्वायर्ड फॉर द डेट फॉर द होल्डिंग ऑफ जनरल इलेक्शन, यानी कि इसके अंदर ये जो 11 पॉइंट नंबर 11 है इसके अंदर खास तौर पर और क्लियरली बता दिया गया है कि एक टाइम पीरियड के तहत ये इलेक्शन होने जो कि आईने पाकिस्तान में बता दिया गया है, तो उसमें सदर पाकिस्तान या फिर गवर्नर अपनी ड्यूटीज़ अपनी आईनी जिम्मेदारियाँ पूरे करते हुए एक तारीख दें इलेक्शंस के इनेकाद के हवाले से और इसके अंदर कोई टाइम नहीं होना चाहिए, स्विफ्टली दें. स्विफ्टली का वर्ड यूज़ किया गया है बगैर किसी डिले के और इसके अंदर शॉर्टेस्ट टाइम पॉसिबल और इलेक्शन कमीशन जो है उनके मुशावरत के साथ इलेक्शन के इनेकाद पे करें. फिर जी पॉइंट नंबर 12 है, इट फॉलोज फ्रॉम द फोर गोइंग दैट इन रिलेशन टू द डिसोल्यूशन ऑफ पंजाब असेंबली टू विच द सिचुएशन डिस्क्राइब्ड इन द पैरा 6(b) अबव अप्लाइड द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर अपॉइंटिंग अ डेट फॉर द जनरल इलेक्शंस दैट मस्ट फॉलो वॉज टू बी डिस्चार्ज बाय द प्रेसिडेंट. अच्छा, पंजाब के मामले में कह दिया गया है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी ये प्रेसिडेंट साहब को करनी थी. हाउएवर इन द रिलेशन टू द डिसोल्यूशन ऑफ द केपी असेंबली टू विच द सिचुएशन डिस्क्राइब्ड इन पैरा 6(a) अबव अप्लाइड द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर अपॉइंटिंग अ डेट फॉर द जनरल इलेक्शन दैट मस्ट फॉलो वॉज टू बी डिस्चार्ज बाय द गवर्नर. इसमें बताया गया है कि जी पंजाब के मामले में ये रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि इलेक्शंस की तारीख देने का जो मामला था सूबाई असेंबली के, वो जिम्मेदारी अदा करनी थी सदर पाकिस्तान को. और खैबर पख्तूनख्वा के मामले में इस पैरा में लिखा गया है कि ये जो जिम्मेदारी थी अदा करनी थी गवर्नर ने. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज जिसपे हमने देखा समाअत में काफी दलाइल दिए गए, बहस दी गई, वो ये कि सदर साहब कैसे इख्तियार उनको हासिल है कि वो सेक्शन 57 के तहत दे सकते हैं. तो यहाँ पर इस ऑर्डर में है कि इन ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस यानी जनरल इलेक्शंस टू द पंजाब असेंबली आउट टू बी हेल्ड ऑन 9/4/2023 द डेट अनाउंसड बाय द प्रेसिडेंट, यानी प्रेसिडेंट ने जो डेट अनाउंस कर दी थी जो 9 तारीख अनाउंस की थी 4 अप्रैल की. हाउएवर वी आर इन्फॉर्म दैट ऑन अकाउंट ऑफ द डिले इन द इमरजेंस ऑफ द डेट फॉर द होल्डिंग द जनरल इलेक्शन इट मे नॉट बी पॉसिबल टू मीट द 90-day deadline
It is also the case that possibly on account of a misunderstanding of the law, the Election Commission did not make itself available for consultation as required under 57(1) of the 2017 Act. यानी Election Commission ने वो consultation नहीं की. The Election Commission is therefore, अब Election Commission को यहाँ पर direction दी जा रही है, is directed to use its utmost efforts. यानी वो अपनी हत्तुल इम्कान कोशिश करे to immediately propose, keeping in mind 57 and 58 of the 2017 Act, a date to the president that is compliant with the aforesaid deadline. यानी अब इलेक्शन कमीशन का ये काम है, इलेक्शन कमीशन को ये डायरेक्शन दी गई है कि वो अब तमाम तर अपनी जो उनके तरीकाकार है उसको बुरवाकार लाकर अब वो सदर साहब से इस पर मुशावरत करें. इफ सच अ कोर्स इज नॉट अवेलेबल देन द इलेक्शन कमीशन शैल इन लाइक मैनर प्रपोज अ डेट. और अगर वो मुशावरत का अमल किसी भी तरीके से नहीं होता है तो फिर इलेक्शन कमीशन एक डेट दे फॉर होल्डिंग द पोल दैट डिविएट्स to the barest minimum from the aforesaid deadline. मामूली सा, मामूली सी ताखीर हो सकती है, उससे ज्यादा नहीं, और उसकी भी कोई वजह होनी चाहिए. So after consultation with the election commission, the president shall announce a date for the holding of the general election. असल चीज यही है, असल जो निचोड़ है वो सदफ यही है. अच्छा जी, उसके आगे लिखा बी उसका पार्ट ये है कि द गवर्नर ऑफ द केपी के प्रोविंस मस्ट आफ्टर कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन फॉर विद अपॉइंट अ डेट फॉर द होल्डिंग ऑफ द जनरल इलेक्शन to the KP assembly and the preceding clause A shall mutandis apply in relation thereto. अच्छा जी, इसके बाद लिखा गया है कि जी इट इज़ द कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी ऑफ द फेडरेशन इन टर्म्स ऑफ द क्लॉज 3 ऑफ द आर्टिकल 148 टू इंश्योर दैट द गवर्नमेंट ऑफ एवरी प्रोविंस इज कैरिड ऑन इन द अकॉर्डिंग विद द प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. देर कैन बी नो डाउट दैट दिस ड्यूटी इंक्लूड्स इंश्योरिंग दैट अ जनरल इलेक्शन टू द असेंबली ऑफ एवरी प्रोविंस इज हेल्ड एंड इनेबल्ड टू बी हेल्ड in a timely manner within the period set out in the constitution. This duty is in the addition to the applies independently of the duty cast under article 220 on all executive authorities in the federation and in the provinces to assist the commissioner and the election commission in the discharge of his and their functions. yani ke iske andar empower kiya gaya hai, ek baar fir se bataya gaya hai ki election commission of pakistan ko kis tarike se assist karna hai. tamam authorities ne, subai hukumaton ne, wifaqi hukumat ne, ye article 220 isme bayan karta hai ki kis tarike se करना है. अच्छा जी, और इसके अंदर ये लिखा गया है इट फॉलोज दैट द फेडरेशन एंड इन पर्टिकुलर द फेडरल गवर्नमेंट इज इंटर एलिया ऑब्लिगेटेड ऑन एन इमीडिएट एंड अर्जेंट बेसिस टू फॉरवर्ड प्रोवाइड द इलेक्शन कमीशन विद ऑल सच फैसिलिटीज पर्सनल एंड सिक्योरिटी एज इट मे रिक्वायर फॉर द होल्डिंग ऑफ जनरल इलेक्शन इन लाइक मैनर. इट इज द ड्यूटी ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट एक्टिंग अंडर द केयरटेकर कैबिनेट्स टू प्रोएक्टिवली प्रोवाइड ऑल एड एंड असिस्टेंस एज मे बी रिक्वायर्ड बाय द इलेक्शन कमीशन. द ड्यूटी कास्ट अपॉन द अथॉरिटीज एज सेट आउट इन द सेक्शन 50 ऑफ द 2017 एक्ट मस्ट ऑल्सो बी डिस्चार्ज forthwith and proactively. आप इसके अंदर देख लें कि क्लियरली बता दिया गया है, एक तो आर्टिकल 220 का तस्करा किया गया है, फिर उसके बाद ये साथ ही साथ विफाकी हुकूमत को कहा गया है कि जी तमाम चीज़ें जनाब उसके अंदर प्रोवाइड की जानी चाहिए इलेक्शन कमीशन को. उसके अंदर जनाब क्या क्या प्रोवाइड करना चाहिए जी, उसके अंदर फैसिलिटीज देनी है, पर्सनल देनी है, सिक्योरिटी देनी है, सारी चीज़ें देनी है. सूबाई हुकूमतों को कह दिया गया है कि उन्होंने भी तमाम चीजें जो है वो जो भी चीजें रिक्वायर करनी है, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज हैं उनको पाबंद कर दिया गया है कि इन द फेडरेशन एंड इन द प्रोविंसेस टू असिस्ट द कमिश्नर एंड द इलेक्शन कमीशन इन द डिस्चार्ज ऑफ हिज और देयर फंक्शंस. यानी कि इलेक्शन कमीशन का काम है इलेक्शन कराना, इसी काम के तहत ये इदारा कायम है. और इसीलिए ये कहा गया है कि जितनी भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज हैं फेडरेशन की या सूबों की, वो असिस्ट करें इलेक्शन कमीशन को.